सर्दियां आ गई हैं। सर्दियों में अक्सर ड्राई कॉफ हो जाना आम बात है, जो कि एलर्जी की वजह से होता है, मौसम में अचानक से चेंज होने की वजह से, बच्चों में या बड़ों में। तो अगर आप भी समस्या से जूझ रहे हैं तो मैं आज आपको एक ऐसा रामबाण नुस्खा बताने जा रही हूँ जिससे आप इस प्रॉब्लम को चुटकी में सॉल्व कर सकते हैं। तो आपको लेनी है 2 लौंग, 1 चम्मच घी। उसे गैस में धीमी आंच पे थोड़ा सा पका लें और फिर इसे चूस चूस के धीरे धीरे खाना है, जैसा कि मैं खा रही हूँ, और आपको मिलेगी चैन की सांस। शेयर विद योर फ्रेंड्स।